राजकुमार जी, आपके लिए बहुत प्यारा शायरी है, जरा ध्यान से सुनिएगा। मैंने शायरी को सिर्फ आपके लिए बनाया। चलिए शायरी स्टार्ट करते हैं। राजकुमार जी, पहली मुलाकात थी और हम दोनों ही बेबस थे। कि पहली मुलाकात थी और हम दोनों ही बेबस थे। वो अपनी जुल्फी न संभाल पाए और हम खुद को। राजकुमार जी, आई लव यू जी। मुझसे जब भी मिलो तो नजरें उठा के मिला करो। मुझे पसंद है अपने आप तेरी आंखों में देखना।